बोलते हैं? फोरामेन ओवेल। बचपन में जब एम्ब्रियो स्टेज में होते हैं तो फोरामेन ओवेल बोलते हैं। जब बड़े होते हैं तो उसको ब्लॉक होना होता है, तब उसको फोसा ओवेलिस बोलते हैं। अगर ये ब्लॉक नहीं हुआ मतलब दिल में छेद है, ठीक है। एक और जगह होता है डक्टस आर्टेरियोसस होता है, वो कल का वाला वीडियो डाल दूंगी, उसमें देख लेना, तो ठीक है। अब यहाँ सुन, हाँ हाँ, अब इसे बोलना मत, ठीक है। सर ने ना वीडियो पॉज कर दी। हाँ पॉज कर दिया। खाली बना अब शुरू कर दें। सुनो, ये चारों हो गए चैम्बर्स। अब ध्यान देना, हार्ट कॉन्ट्रैक्शन कैसे करता है वो समझा रही हूँ, शॉर्ट में समझा रही हूँ। सबसे पहले राइट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा और लेफ्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा। मतलब सबसे पहले कौन कॉन्ट्रैक्ट करता है? एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है। मैं यहाँ पर एक साइकिल बना रही हूँ। जो हमारी एक कॉन्ट्रैक्शन होता है वो 0.8 सेकेंड का होता है। मतलब जैसे हार्ट ने अभी कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू किया, कॉन्ट्रैक्ट हुआ, फिर रिलैक्स हुआ, फिर दोबारा कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करा, तो इस ड्यूरेशन को बोलते हैं हार्ट बीट। एक पूरी साइकिल खत्म होना, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स पूरा खत्म होने को हम क्या बोलेंगे? हार्ट बीट बोलेंगे। तो ये जो हार्ट बीट होती है 0.8 सेकेंड्स की होती है। एक हार्ट बीट कितने सेकंड की होती है? 0.8 सेकेंड्स की होती है। इन 0.8 सेकेंड में से मैं इसको डिवाइड कर देती हूँ। इन 0.8 सेकेंड में से फर्स्ट वाले सेकेंड में एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है। क्या कॉन्ट्रैक्ट करता है? एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है। जब हार्ट का कोई चैम्बर कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसको हम बोलते हैं सिस्टोल। क्या बोलते हैं? सिस्टोल। तो हम क्या बोलेंगे? एट्रियल सिस्टोल, ठीक है। तो 0.1 सेकेंड में क्या होगा? एट्रियल सिस्टोल होगा। जब एट्रिया सिस्टोल करेगा तब जो नीचे वाला है वेंट्रिकल, ये सिस्टोल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर दोनों ही साथ ही में कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ब्लड कहाँ जाएगा फिर, है ना, वो तो पिचुक जाएगा। तो अगर हार्ट बीट में क्या नहीं होना चाहिए, कोई क्वेश्चन पूछेगा तो हम बोलेंगे जॉइंट सिस्टोल कभी नहीं होना चाहिए। जॉइंट सिस्टोल का मतलब है एट्रिया और वेंट्रिकल दोनों एक साथ सिस्टोल नहीं करने चाहिए। एट्रिया सिस्टोल करेगा या वेंट्रिकल सिस्टोल करेगा, दोनों एक साथ नहीं करने चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट 1 सेकेंड में क्या होगा? एट्रिया का सिस्टोल होगा। उसके बाद इस 1 सेकेंड में वेंट्रिकल में कुछ नहीं हो रहा है। इसके बाद एट्रिया पूरा समय रिलैक्स फॉर्म में ही रहता है, मतलब ये डायस्टोल फॉर्म में रहता है। तो एट्रियल सिस्टोल कितने टाइम का हो गया? 0.1 सेकेंड का। एट्रियल डायस्टोल यानी कि रिलैक्सेशन कितने समय का हो गया? 0.7 सेकेंड। तो टोटल कितने हो गए? 0.8 सेकेंड। एट्रिया में ये हो रहा है 0.8 सेकेंड में। अब वेंट्रिकल में क्या हो रहा है देखना। यहाँ पर होता है हमारा एसए नोड, यहाँ पर होता है एवी नोड, इसके बीच में क्या होता है? इंटरनोडल फाइबर्स। यहाँ क्या होता है? बंडल ऑफ हीस और परकिंजे फाइबर। ये जो एवी नोड होता है ना, ये एवी नोड होता है थोड़ा सा स्लो। कितना स्लो होता है? 0.1 सेकेंड स्लो होता है। तो जैसे ऐसे नोड ने क्या किया? कॉन्ट्रैक्शन का सिग्नल बनाया। ये एवी नोड तक गया, साथ साथ एट्रिया में फैला तो एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर गया। लेकिन अभी तक वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन का सिग्नल पहुंचा ही नहीं है। क्यों नहीं पहुंचा? क्योंकि एवी नोड क्या है? स्लो है। कितना स्लो है? 0.1 सेकेंड स्लो है। इसके स्लो होने की वजह से क्या होगा? वेंट्रिकल में जो सिग्नल जाएगा वो 0.1 सेकेंड के बाद जाएगा। मतलब इस 0.1 सेकेंड में वेंट्रिकल में कुछ भी नहीं हो रहा है। बाहर वाला एट्रिया, अंदर वाला वेंट्रिकल। इस समय वेंट्रिकल अपने रिलैक्स्ड फॉर्म में, डायस्टोल फॉर्म में है, ठीक है। लेकिन जैसे ये खत्म हुआ 1 सेकेंड, 0.1 सेकेंड पूरा हो गया, अब वेंट्रिकल में सिग्नल आ गया होगा, तब बोलेगा वेंट्रिकल अब मेरी बारी। तो फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा कितने सेकेंड के लिए? 0.3 सेकेंड के लिए। 1 2 3। तो ये 0.2, 0.3 और 0.4 वाले सेकेंड में क्या होगा? वेंट्रिकल सिस्टोल होगा। क्या होगा? वेंट्रिकल सिस्टोल, वेंट्रिकल सिस्टोल, वेंट्रिकल सिस्टोल। बाकी ये पूरा समय क्या है? डायस्टोल, एट्रियल डायस्टोल। और इस पूरे समय क्या है? वेंट्रिकल डायस्टोल। समझ में आ रही बात इतनी? अब देखो इसमें से कौन सा ऐसा समय है जब एट्रिया भी डायस्टोल में है, वेंट्रिकल भी डायस्टोल में है? कब है? यहां से यहां तक दोनों डायस्टोल में। कितने सेकेंड? 1 2 3 4। तो इसको बोलते हैं जॉइंट डायस्टोल। जॉइंट डायस्टोल कितने टाइम का होता है? 0.4 सेकेंड का होता है। इतनी बात समझ में आती है? कॉन्ट्रैक्शन समझ में आ गया कैसे होता है करके? हाँ, एक बार आप देख लो, सर ने वीडियो बंद की है, चल रही है वो, तो चिंता मत। रेड कलर दिख रहा होगा ना तेरे को? रेड कलर जब ऑन होता है तब आता है, और दिन तो ब्लू आता है, नहीं तो वाइट आता है या ब्लू आता है, ठीक है। चलो, इतना समझ में आ रहा है ना? अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये जो इसी को मैंने थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ाना था आज, और कुछ स्टेप्स बताने थे कि होता क्या है करके। तो सबसे पहले, अच्छा हम पढ़ना कहाँ से शुरू करते हैं? हम कहीं से भी पढ़ना शुरू कर सकते हैं। जैसे अगर मैं एट्रियल, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ स्टेप क्या क्या है। सबसे पहले है एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर एट्रियल डायस्टोल और वेंट्रिकुलर डायस्टोल। एट्रिकुलर सिस्टोल के साथ साथ उसके बाद जस्ट क्या हो जाएगा?
एट्रियल डायस्टॉल, और थोड़ा समय में क्या भी होगा यहाँ वेंट्रिकुलर डायस्टॉल। यहाँ पर मैं टाइम बता रही हूँ 0.3 सेकेंड्स। अच्छा टाइम ही लिख देते हैं, चलो क्या यार, 0, 0.1, 0.2, 3, 4, 0.8 सेकेंड का टाइम है। फर्स्ट वाले में क्या हुआ, एट्रियल सिस्टोल। इसके बाद पूरे के पूरे समय में क्या हो रहा है, एट्रियल डायस्टोल। यहाँ पर फर्स्ट यहाँ के 3 सेकेंड में क्या हुआ, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। इसके बाद और यहाँ क्या हो रहा है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ठीक है, अब होगा क्या, जब शुरू होगा देखना, सिग्नल जनरेट हो गए, वो सब कुछ हो गया है काम। ठीक है, सिग्नल जनरेट हुआ, एट्रिया ने क्या करा, कॉन्ट्रैक्ट करा। अब जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड कहाँ आ जाएगा, वेंट्रिकल में। कैसे ब्लड आया, एट्रिया में ऑलरेडी ब्लड भरा हुआ है, एट्रियम में क्या है, ब्लड भरा हुआ है। अब अगर एट्रियम में ब्लड भरा हुआ है, मैं उसको फिर से पिचकाऊंगी, जैसे बलून है, बलून के अंदर पानी भरा ऑलरेडी, और मैं उसको और जोर से दबाऊंगी तो प्रेशर जनरेट होगा ना। तो यहाँ पर भी क्या जनरेट होगा, प्रेशर जनरेट होगा, जिसकी वजह से नीचे ये दोनों हाथ लगे हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड वॉल्व, इनको हम क्या बोलते हैं, बाइकस्पिड वॉल्व। तो ऐसे वॉल्व हैं, वॉल्व पहले तो थोड़े थोड़े खुले थे, जैसे यहाँ इसने कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू किया तो वॉल्व एकदम पूरे ओपन हो गए। पहले थोड़े थोड़े खुले हैं बोल रही हूँ मैं, वॉल्व क्या हो गए, एकदम पूरे खुल गए, और सारा का सारा ब्लड प्रेशर से राइट एट्रियम से कहाँ आ गया, राइट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट एट्रियम से कहाँ आ गया, लेफ्ट। एक ही साथ हो रहा है दोनों में। ठीक है, दोनों कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ब्लड नीचे आ जाएगा पूरा का पूरा। ये किस में होता है, एट्रियल सिस्टोल के समय पर होता है। एट्रियल सिस्टोल के बाद जस्ट शुरू होता है कौन, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, क्योंकि सिग्नल पहुंच गया, अब यहाँ तक 0.1 सेकेंड का डिले था, अब यहाँ पहुंच गया है। तो जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले पूरा का पूरा, देखो यहाँ जो सिग्नल की स्पीड होती है बहुत फास्ट होती है, इसलिए पूरा नीचे का पूरा हार्ट एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है। ऐसा नहीं पहले नीचे वाला कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर बीच वाला, फिर ऊपर वाला, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, पूरा एक साथ करते हैं, जिसको हम बोलते हैं आइसोडायमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन या आइसोडायमेट्रिक सिस्टोल कह सकते हो। तो आइसोडायमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन का मतलब पूरा जो वेंट्रिकल वाला पार्ट है पूरा एक साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। ठीक है, अब जब ये कॉन्ट्रैक्शन होगा तो ब्लड बेचारा वापस आने की कोशिश करेगा। अब ब्लड वापस आने से रोकेगा कौन, ये वॉल्व्स। वॉल्व्स बंद हो जाएंगे और क्या आएगी, साउंड लब। यहाँ पर साउंड क्या आएगी, लब। ठीक है, कब आई, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के स्टार्टिंग में, जब इसने कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू किया तो फ्लैप बंद हो गए, जिसके वजह से क्या साउंड आई, लब। लब कहाँ पर आएगी, अगर मैं ऐसा ये बनाऊं, चरखा बनाऊं तो ये है। ठीक है, ये था एट्रियल। ऐसे काम करते हैं, डार्क नहीं करते हैं, सीधे लिख देते हैं, एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, बाकी जो भी बच गया सब डायस्टोल। तो यहाँ पर कौन सी साउंड आई, लब। ठीक है, अब ये जो लब साउंड होती है ना, अगर मैं इसकी एक ग्राफ बनाऊं किस किस के बीच में, साउंड की इंटेंसिटी, इंटेंसिटी मतलब तेज या धीमा बोलना, उसको क्या बोलते हैं, इंटेंसिटी। और दूसरा यहाँ पर रखूं टाइम। तो जो लब साउंड होती है ना, ये धीमी साउंड होती है और लंबी होती है, लब। ठीक है, लब आ रहा है इनके मुंह से। ये क्या है, साउंड थोड़ी धीमी है, धीमी मतलब इंटेंसिटी तो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन लंबे समय तक आ रही है। तो ग्राफ कैसा बनता है, ऐसा कुछ लेटी हुई प्लेट के जैसा, किसमें, लब में। कभी अगर सुनने की कोशिश करोगे तो लब साउंड बहुत ध्यान से सुनना पड़ता है, धीमी आवाज़ होती है, दब की बहुत जोर से आवाज़ आती है, दब की। लब की जो इंटेंसिटी है वो क्या है, कम है, तो कैसा आएगा, तिरछा वाला आएगा ग्राफ। ठीक है, अब यहाँ पर भी क्या हो गया, लब साउंड आई, ये बंद हो गए, लेकिन इसने तो कॉन्ट्रैक्ट करना बंद नहीं किया ना अभी भी, ये तो अभी भी कॉन्ट्रैक्ट करा, अंदर प्रेशर बन रहा है, प्रेशर बन रहा है। अगर ये ब्लड कहीं से बाहर नहीं जाएगा, वेंट्रिकल फट जाएंगे। तो अब ये बाहर जाना है तो कौन सी ट्यूब से बाहर जाएगा, यहाँ पर होगी पल्मोनरी आर्टरी, और यहाँ पर क्या होगी, अओर्टा। पल्मोनरी आर्टरी में यहाँ पर होता है वॉल्व, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेमी लूनर वॉल्व। सेम टू सेम यहाँ पर भी क्या होता है, सेमी लूनर वॉल्व। इस वाले सेमी लूनर वॉल्व का नाम है पल्मोनरी सेमी लूनर वॉल्व, और इसका नाम है आउटिक सेमी लूनर वॉल्व। वॉल्व तो पढ़ दिए थे, उस दिन आई थी ना। ठीक है, तो जैसे हमने इसको कॉन्ट्रैक्ट, वॉल्व पढ़ने के दिन तो आई थी, फर्स्ट दिन तो पढ़ा था, जिस दिन हार्ट पढ़ा था उस दिन तो पढ़ा था। सेमी लूनर वॉल्व नहीं लिखा है नाम, लिख ले फिर अभी। पल्मोनरी वेन, पल्मोनरी आर्टरी और अओर्टा के जो स्टार्टिंग होता है वहां पर होता है सेमी लूनर वॉल्व्स। ठीक है,
पल्मोनरी होगा तो पल्मोनरी सेमिल्यूनर वॉल्व बोलेंगे, अगर आउटिक होगा तो आउटिक सेमिल्यूनर वॉल्व बोलेंगे। और दोनों होते हैं ट्राइकस्पिड। ट्राइकस्पिड होता है 3 फ्लैप होंगे उसमें, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, देखो ब्लड अभी भी, ये हार्ट अभी भी पिचक रहा है, ब्लड ने कहीं तो जाना है, तो ब्लड क्या करेगा, सेमिल्यूनर वॉल्व को धक्का देगा और सेमिल्यूनर वॉल्व ओपन हो जाएंगे। जैसे दरवाजा खुलता है वैसे सेमिल्यूनर वॉल्व क्या होंगे, ओपन होंगे और ब्लड चले जाएगा यहाँ से आउटा में और यहाँ से पल्मोनरी आर्टरीज में। अब ये कॉन्ट्रैक्ट हो गए, इनका ब्लड खत्म। यहाँ पर क्या हो गया हमारा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल पूरा, ब्लड क्या हो गया इनमें से खत्म। अब जैसे ब्लड खत्म हुआ तो यहाँ प्रेशर भी 0 हो जाएगा। जैसे ही प्रेशर 0 होगा तो ये वापस से रिलैक्स होना शुरू कर देगा, क्योंकि सिग्नल तो आया था, अब खत्म हो गया सिग्नल, कॉन्ट्रैक्ट करने का सिग्नल बंद। अगर मैं किसी बोतल को सिकुड़ाऊंगी तभी तो सिकुड़ेगा ना, अगर मैं सिकुड़ाना छोड़ दूंगी तो फैल जाएगा अपने आप ही। तो यहीं सिकुड़ने का सिग्नल खत्म हो गया, तो अभी क्या हो रहा है, एक्सपेंड हो रहा है, रिलैक्स कर रहा है। तो सबसे पहले होगा आइसोडायमेट्रिक रिलैक्सेशन। क्या होगा, आइसोडायमेट्रिक रिलैक्सेशन। अब जब आइसोडायमेट्रिक रिलैक्सेशन होगा तो यहाँ प्रेशर कम है, अभी भी ब्लड फेंका है तो यहाँ प्रेशर ज़्यादा है, तो ये ब्लड पीछे को आने की कोशिश करेगा तो इन वॉल्व को क्या करना पड़ेगा, हमने बंद करना पड़ेगा। जब इन वॉल्व को बंद करेंगे तो तब आवाज आएगी दब। तब कौन सी आवाज आएगी, दब। दब कब आती है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल में। एट्रिया का कोई काम नहीं है इसमें। दब की आवाज कब आती है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल में। समझ में आ रही कहानी। अब ये क्या हो गया, जैसे ही रिलैक्सेशन हुआ वैसे ही क्या आने लग गया, साउंड आई दब। अब ये जो साउंड दब है इसकी अगर मैं ग्राफ बनाऊंगी तो यहाँ पर बनेगा इंटेंसिटी, यहाँ पर बनेगा टाइम। ये जो दब होती है ना, बहुत तीखी आवाज होती है और बहुत छोटे समय के लिए होती है, तो इसका जो ग्राफ बनता है वैसा खड़ा सा ग्राफ बनता है, ठीक है। दब सुनाई देगी एकदम, शॉर्ट टाइम मगर शार्प आवाज, शार्प होगी। लब के लिए बोलते हैं कि प्रोलॉन्ग्ड सॉफ्ट या फिर माइल्ड वॉइस, ठीक है। दब के लिए क्या बोलते हैं, शॉर्ट ड्यूरेशन बट शार्प वॉइस, तीखी आवाज, तेज आवाज होती है, क्योंकि इंटेंसिटी क्या है ज्यादा। जिस साउंड की इंटेंसिटी ज्यादा हो तेज सुनाई देगी, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, साउंड की बात होगी, साउंड भी साथ साथ ही चल रहा है इसमें, ठीक है। अब जब इसका रिलैक्सेशन हो रहा है तो रिलैक्सेशन होगा तो यहाँ भी प्रेशर कम है, यहाँ तो कुछ ब्लड भरी गया होगा अभी तक। यहाँ देखो इतने समय में कुछ ब्लड नहीं भरा होगा क्या एट्रिया में, कुछ तो ब्लड भरी गया हो ना, वेना केवा से तो ब्लड आए जा रहा है लगातार, यहाँ से तो ब्लड आ रहा है, यहाँ भी पल्मोनरी वेन से ब्लड आ रहा है, तो इतने समय में कुछ ब्लड भर गया होगा, तो यहाँ तो प्रेशर बढ़ गया होगा। नीचे प्रेशर क्या है, अभी खत्म हो रखा, अभी ब्लड फेंक रखा है बाहर, तो यहाँ ये वाल्व खुलेंगे, फटक से सारा ब्लड कहाँ आएगा, नीचे। वाल्व खुल रहे हैं अभी, हल्के से खुलेंगे और एट्रिया में जितना भी ब्लड भरा है सब नीचे आ जाएगा। अब सुनना, जब ये शुरू में ब्लड एट्रिया से कहाँ आएगा, वेंट्रिकल में आएगा। यहाँ पर एक एक बनाती हूँ, ये एट्रिया है और एट्रिया से ब्लड कहाँ आएगा, वेंट्रिकल में आएगा। तो वेंट्रिकल में स्टार्टिंग में जब ब्लड अंदर की तरफ को आएगा तो इसको हम बोलेंगे इन फ्लो। क्या बोलेंगे, इन फ्लो। कहाँ हो रहा है इन फ्लो, वेंट्रिकल में हो रहा है। और कैसा हो रहा है, फास्ट होगा, क्योंकि अभी तो ऊपर भरा था ना, भरे से एकदम खाली करेंगे तो फटक से आएगा ना एकदम तेज तेज, तो इसको हम क्या बोलेंगे, रैपिड इनफ्लो। क्या बोलेंगे, रैपिड इनफ्लो। तो सबसे पहले तो हुआ आइसोडायमेट्रिक रिलैक्सेशन, फिर क्या हुआ, रैपिड इनफ्लो। और रैपिड इनफ्लो में इस हार्ट के वेंट्रिकल का 70% हिस्सा भर गया। कितना हिस्सा भर गया, 70% हिस्सा भर गया। अब क्या हो रहा है, अब देखो ऊपर से ब्लड आ रहा है और सीधे नीचे आ जा रहा है, ऊपर से ब्लड आ रहा है और सीधे नीचे आ जा रहा है। ऊपर है अभी भी ब्लड थोड़ा सा, ठीक है, ऊपर से ब्लड आ रहा है सीधे नीचे आ जा रहा है। ये होता है 5% के लिए। ये क्या होगा, अगला 5% कैसे भरेगा, डायरेक्ट वेना केवा से ब्लड वेंट्रिकल में आ रहा है, एट्रिया से होते हुए वेंट्रिकल में आ रहा है। और जब ये हो गया फिर राइट एट्रियम में सिग्नल जनरेट होगा। राइट एट्रियम बोलेगा ऐसे तो काम नहीं होगा, ऐसे तो बहुत स्लो होगा, क्योंकि ये प्रोसेस तो स्लो होगी ना, ऊपर भी ब्लड है नीचे भी ब्लड है, यहाँ से जितना ब्लड आ रहा है उतना ही यहाँ से यहाँ आ रहा है, तो ये क्या स्लो प्रोसेस है, बहुत ही स्लो प्रोसेस है। अभी बोलेगा इतना स्लो पानी ब्लड भरता रहा तो फिर तो टाइम लग जाएगा बहुत ज़्यादा ब्लड को भरने में। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम एट्रिया को जोर से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। क्या करेंगे, एट्रिया को जोर से कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। अब जब हम एट्रिया को जोर से कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ये जो वॉल्व लगे थे बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वो और चौड़े खुल जाएंगे। अभी मैंने बोला था ना, थोड़े पहले से खुले होते हैं, थोड़े बाद में खुलते हैं, तो थोड़े तो पहले से खुले हुए हैं ऑलरेडी, लेकिन अब क्या होंगे, वो थोड़े से और क्या हो जाएंगे, जोर से खुल जाएंगे। और क्या होगा हमारा, एट्रियल सिस्टोल। क्या होगा, एट्रियल सिस्टोल। और जो बचा कुचा 25-30% ब्लड है वो यहाँ भर जाएगा, फिर वेंट्रिकल पूरा फुल हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हमने क्या बोला, रैपिड इनफ्लो। इसको हम बोलते हैं डायास्टेसिस।
डायस्टेसिस का मतलब है स्लो ब्लड का एट्रिया से वेंट्रिकल में आना। एट्रिया में कहाँ से आ रहा है? वेना केवा से, वेना केवा से एट्रिया, एट्रिया से डायरेक्ट वेंट्रिकल विदाउट एनी वॉल्व। जब सीधे ब्लड आएगा धीरे धीरे तो उसको क्या बोलेंगे? डायस्टेसिस। और ये डायस्टेसिस कितने समय तक होगी? जैसे ये मान लो ये यहाँ पर सिस्टोल होना खत्म हुआ, यहाँ पर कौन सी साउंड आई? डब साउंड आई। डब साउंड आने के बाद थोड़ा समय तो फटक से हो रहा तो रैपिड हो जाएगा। इसके बाद इतना जो पूरा समय है जॉइंट डायस्टोल का, यहाँ पर पे क्या हो रहा है? वो हल्के हल्के से ब्लड आए जा रहे हैं, ठीक है। इसमें से कुछ समय तो पहले रैपिड इनफ्लो होगा, फिर बाकी के समय क्या होगा? डायस्टेसिस होगी। और डायस्टेसिस में कम ब्लड आता है, इसलिए फिर एट्रिया बोलेगा कॉन्ट्रैक्ट करने का समय आ गया वापस से, फिर ब्लड वहाँ, फिर वापस, फिर यहाँ, फिर वापस, ठीक है। अब अगर क्वेश्चन पूछेगा कोई कि एक लब से और डब के बीच में साउंड आने में, मतलब लब साउंड आए तो कितनी देर बाद डब साउंड आएगी? तो कितनी देर बाद आएगी? 0.3 सेकेंड के बाद। लब साउंड आए तो लब साउंड के कितने देर बाद आएगी डब साउंड? 0.3 सेकेंड के बाद। अगर डब साउंड आए तो इसके कितने टाइम बाद आएगी लब साउंड? 0.5 सेकेंड्स के बाद, ठीक है। लब के बाद डब कितने समय में आती है? 0.3 सेकेंड में। और डब के बाद वापस से लब कितने समय में आती है? 0.5 सेकेंड्स में, 0.5 सेकेंड्स में। अगर एक लब अभी सुनाई दे तो अगली लब कब सुनाई देगी? 0.8 सेकेंड, यानी कि एक साइकिल के बाद। इतनी बात ठीक है? अच्छा, एक डाटा है, इसको भी थोड़ा सा ध्यान देना। जो हमारा ये हार्ट होता है ना, ये कभी भी पूरा खाली नहीं रहता है। जो वेंट्रिकल वाला हम बोल रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद भी पूरा खाली कभी नहीं होगा, ठीक है। जब ये पूरा भरा हुआ है, भरेगा कब? जब ये डायस्टोल खत्म हो रहा है। वेंट्रिकल का जब डायस्टोल खत्म हो रहा है तब पूरा भर गया होगा, एकदम डायस्टोल के एकदम एंड में, यानी कि यहाँ पर पे क्या हो रहा होगा? पूरा वेंट्रिकल भरा हुआ होगा। और जब पूरा वेंट्रिकल भरा होता है तो इसके अंदर होता है 120 ml ब्लड। वेंट्रिकल की बात कर रही हूँ सिर्फ, क्योंकि एट्रिया तो वैसे भी खाली होगा उस समय पर, ठीक है। दोनों, इसमें भी 120 और इसमें भी 120 ml ब्लड होगा, ठीक है। इसको हम बोलते हैं एंड डायस्टोल वॉल्यूम। ये क्या बोलते हैं? एंड डायस्टोल वॉल्यूम। लॉजिकली सोचना, डायस्टोल के खत्म में ही है इतना वॉल्यूम, तो क्या बोलेंगे? एंड डायस्टोल वॉल्यूम। अब ये क्या करेगा? कॉन्ट्रैक्ट करेगा, सिस्टोल करेगा, और कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद 70 ml वॉल्यूम को फेंक देगा बाहर। एक साइकिल में कह रही हूँ मैं, हाँ। 70 ml वॉल्यूम को क्या कर दिया इसने? दोनों साइड से, इस साइड से भी 70 ml जब छोड़ा और इस साइड से भी 70 ml छोड़ा। ईच वेंट्रिकल बोला है बुक में, ईच मतलब दोनों, एक हर एक से, ठीक है। इसको हम बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। क्या बोलते हैं? स्ट्रोक वॉल्यूम, STROKE वॉल्यूम, STROK, स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम, ई होता है स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम, ठीक है। अब जब ये 70 ml निकल गया तो कितना बचा इस पे? कितना बचा? 50 ml बचा। 50 ml कब बच रहा है? सिस्टोल होने के बाद। जब ये पूरा वेंट्रिकल सिस्टोल कर गया, पूरा खत्म हो गया, उसके बाद भी कितना बच रहा है? 50 ml। तो इसको हम क्या बोलेंगे? एंड सिस्टोल वॉल्यूम, ठीक है। एंड डायस्टोल वॉल्यूम और एंड सिस्टोल वॉल्यूम। एंड डायस्टोल वॉल्यूम में से अगर स्ट्रोक वॉल्यूम में माइनस कर दूंगे तो क्या आ जाएगा? एंड सिस्टोल वॉल्यूम आ जाएगा, ठीक है। अब ये तो इतनी बात समझ में आ गई, ध्यान रहेगा। अब हमारे पास स्ट्रोक वॉल्यूम प्रेजेंट है, मतलब हमें पता है कि एक साइकिल में कितना ब्लड बाहर फेंकता है, ठीक है। अगर मैं तुझसे पूछूं कि 1 मिनट में कितना ब्लड बाहर फेंकेगा, तो हम क्या करेंगे बताओ? 1 मिनट में कितने साइकिल होते हैं? 1 मिनट में कितने साइकिल होती है? हार्ट बीट क्या होती है ह्यूमन की? 70 to 75। मीडियोकर कितनी लेते हैं हम? 72। मैंने बोला 70 to 75, हाँ। 70 से 75 होती है हार्ट बीट जनरली, इतना वेरी करती है। अगर हम एक हेल्थी ह्यूमन की बात करें तो कितनी होती है? 72 बीट्स पर मिनट। तो 1 मिनट में कितने बार धड़क रहा है? 72 टाइम्स धड़क रहा है। एक बार धड़कने में कितना ब्लड बाहर फेंका इसने? 70 ml बाहर फेंका। कितना बाहर फेंका? 70 ml। तो अगर मैं पूछना चाहूँ कि 1 मिनट में कितना बाहर निकलेगा, तो इन दोनों को हम क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई। यानी कि अगर मैं कंप्लीट इंजेक्शन बताना चाहूँ कि 1 मिनट में कितना ब्लड हार्ट से जा रहा है, हार्ट के एक वेंट्रिकल से, हाँ, दोनों से मिला के तो इसका डबल जाएगा, ठीक है। एक वेंट्रिकल से कितना जा रहा है तो मैं क्या करूंगी? हार्ट रेट मल्टीप्लाई स्ट्रोक वॉल्यूम। तो ये आंसर लगभग 5000 2040 के करीब आता है, 40। इसको हम रफली क्या ले लेंगे? 5 लीटर पर मिनट।
तो एक बार यहाँ से 5 लीटर ब्लड लंग में जा रहा है हर मिनट, और यहाँ से 5 लीटर कहाँ जा रहा है, ब्लड में जा रहा है। तो अगर मैं तुमसे ये पूछूं कि 1 मिनट में हार्ट से कितना लीटर ब्लड बाहर निकला, तो कितना निकला, 10 लीटर बाहर निकला, ठीक है, क्योंकि 5 एक साइड से और 5 दूसरी साइड से बाहर निकला। अब अगर मान लो मसल्स थोड़ा ऊपर नीचे हो रही हो, या फिर हम दौड़ रहे हो तो हार्ट बीट बढ़ेगा, या फिर ऐसी कोई भी एक्टिविटी हो रही होगी, तो उस समय पर ये क्या होगा, इंक्रीज या डिक्रीज होगा, ठीक है। अगर किसी वजह से हमारी हार्ट बीट स्लो हो गई है तो ये भी कम हो जाएगा, और किसी वजह से हार्ट बीट या स्ट्रोक वॉल्यूम फास्ट हो गया तो ये भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो गया, हमारे कुछ वॉल्यूम हो गए। ये जो वॉल्यूम है ये 1 मिनट में कितना बाहर फेंकता है, इसको बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। क्या बोलते हैं, कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट क्या है, 1 मिनट में हार्ट के एक वेंट्रिकल से कितना ब्लड बाहर गया, उसको हम क्या बोलेंगे, कार्डियक आउटपुट बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन है कि ये जो लब साउंड होती है ये कब प्रोड्यूस होती है। ऑप्शंस हैं, ऑन ओपनिंग ऑफ ट्राइकस्पिड वाल्व, नंबर 2 ऑन ओपनिंग ऑफ बाइकस्पिड वाल्व, नंबर 3 ऑन ओपनिंग ऑफ सेमिलुनर वाल्व, नंबर 4 ऑन क्लोजिंग ऑफ एवी वाल्व। एवी वाल्व के क्लोजिंग पर। एवी वाल्व का मतलब है एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व। एट्रियो वेंट्रिकुलर मतलब एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में, ये बाइकस्पिड भी और ट्राइकस्पिड भी दोनों, ये बाइकस्पिड और ये ट्राइकस्पिड दोनों के बंद होने पर आएगी, तो इसको एवी वाल्व भी बोलते हैं, ठीक है। अगर कभी कस्पिड वाल्व नहीं लिखा होगा तो एवी वाल्व भी मान सकते हैं। अब एक थोड़ा सा क्वेश्चन है, इसमें 3 का है, इसमें 2 ही क्यों हैं कस्पिड्स। इसमें जो कस्पिड्स हैं, कस्पिड्स मतलब फ्लैप, वो 3 हैं, इसमें 2 ही क्यों हैं। ऐसा ही बना है क्योंकि, है ना, बना ऐसा ही है, लेकिन ऐसा क्यों बना है, क्योंकि ये जो लेफ्ट एट्रिया होता है थोड़ा छोटा होता है, तो छोटा है तो इसके अंदर ब्लड भी कम आएगा, तो उसको रोकने के लिए दरवाजे भी कम लगेंगे। राइट एट्रिया क्या होता है, थोड़ा बड़ा होता है, तो उसमें ब्लड भी ज़्यादा आएगा, तो रोकने के लिए दरवाजे भी थोड़ा ज़्यादा लगेंगे। एक लॉजिकल आंसर मान सकते हैं इसका कि ऐसा होता होगा, इसलिए 3 बने होंगे, ठीक है, क्योंकि ब्लड का अमाउंट ऑब्वियसली क्या है उसमें कम और ज़्यादा है। समझ में आया। लेकिन ये क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल सबसे बड़ा चैम्बर है। हाँ, पूरे हार्ट का सबसे बड़ा चैम्बर कौन है, लेफ्ट वेंट्रिकल। और सबसे छोटा चैम्बर कौन है, लेफ्ट एट्रियम। दोनों लेफ्ट ही साइड में, ये दोनों मीडियोकर हैं। क्या पूछा, क्यों होते हैं, क्या आंसर बताया। 46 क्रोमोसोम इसलिए है क्योंकि 46 का डीएनए के फ्रेगमेंट है हमारे पास में। ठीक है, हमारे पास में जो जीन है ना वो इतने क्रोमोसोम्स में डिवाइडेड है। अब इसका लॉजिकल आंसर तो मैं भी नहीं समझ सकती हूँ, क्योंकि हमारे क्रोमोसोम का बहुत सारा हिस्सा खाली है, अनयूजफुल है। उतने हिस्से को हमने इसलिए बचा के इसलिए रखा हुआ है, क्या है हमें पता भी नहीं उसका क्या काम है। तो अगर उतना हिस्सा ना हो, उसके बदले खाली फंक्शनल जीन हो, तो कम क्रोमोसोम में भी काम चल जाएगा, लेकिन उनका डिस्ट्रीब्यूशन कुछ ऐसा ही है। ठीक है, अगर हाँ, एक रीज़न ये हो सकता है कि अगर क्रोमोसोम कम होंगे तो जीन्स को एक दूसरे के नज़दीक रहना पड़ेगा, और जब जीन एक दूसरे के नज़दीक रहेंगे तो रिकॉम्बिनेशन की जो कैपेसिटी हो जाएगी वो कम हो जाएगी। अब ये तुम 12th में जाके समझ सकते हो, अगर ये लॉजिक मैं लूँ तो। ठीक है, बेसिक लॉजिक मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा है कि इसका क्या हो सकता है, सर बताएंगे तो मुझे भी बता। नहीं बताया ना सर ने, अगर सर से पूछना, अगर बताएंगे तो फिर मेरे को भी बताना। तुम्हारे स्कूल में सर ने पूछा या जो एग्जामिनर आए थे उन्होंने? अच्छा, आज तो कौन आएगा एग्जाम में? ठीक है, चलो अब इतना ठीक हो गया। टाइम क्या हो रहा है देख तो, 5:06 हो गया। ओहो, 5:03 हो रहा है। कैसी घड़ी रे तेरी। केमिस्ट्री होगी ना आज क्लास? मैं आज तो पता ही कहीं आगे तक हो जाता है, ईसीजी तक कराऊंगी सोचा था मैंने, कल खत्म हो जाता चैप्टर।